तो नमस्कार दोस्तों, मेरे हमेशा कुछ नया चैनल में आपका स्वागत है। तो यार व्यूज़ तो आते गए हैं, इसलिए कुछ सोचा आज कुछ अगर फंटिया करूँ। तो आज हम लोग अनबॉक्स करने जा रहे हैं क्योंकि यूट्यूब इन्हीं सब चीज़ों को सपोर्ट करता है। ये है, तो ये अभी बॉक्स में है जैसा कि हर फ़ोन बॉक्स में होता है। तो ये अभी मेडिसिन वालों ने हमें इस तरीके के बॉक्स में दिए गए हैं, तो इसे अनबॉक्स करते हैं। बड़ा ही अच्छा एक्सपीरियंस है अनबॉक्सिंग का। वो, तो ये है इसके पूरे बॉक्स वगैरह, और ये है हमारा। तो बॉक्स को देखे हैं फेक, और ये है हमारा बेनेडिक्ट। ओह, तो चलिए पढ़ते हैं इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, वैसे मैं नहीं देख पा रहा, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, स्पेशल वार्निंग स्पेसिफिकेशंस वगैरह वगैरह। तो ये थी पूरी अनबॉक्सिंग। तो चलिए इसके करते हैं सील्ड को हम क्रैक, और देखते हैं क्या ये दूसरी दवाइयों की तरह कड़क सील है या फिर ओ नॉर्मल सील है। तो ये कस्टमर्स को कभी कभी पसंद नहीं आती है कि बहुत कड़ा सील है, छुरियों से खच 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 खच। तो ये यहाँ पे एयरटेल वालों ने बड़ा ही अच्छा काम किया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो बड़ा पसंद, भाई पसंद तो आना ही है, डिसलाइक तो आना ही है, इसलिए देना जरूर। जो मन करे वो देना चाहे। हाँ।